बेटा, मैंने आज तक जलपरी नहीं देखी। जा, मेरे लिए एक जलपरी ले आ। ठीक है माँ, अभी लाता हूँ। मेरी माँ जलपरी देखना चाहती है। आज मैं सबसे सुंदर जलपरी पकड़ के लाऊंगा। ऑक्टोपस, हट जा मेरे सामने से, वरना तुझे जान से मार दूंगा। ऑक्टोपस को तो मार दिया, अब मुझे जलपरी ढूंढनी है। लाके माफियास, कदे जेल कदे बेल, लाके माफियास। माँ देखो, तुम्हारे लिए जलपरी ले आया हूँ। वाह रे, तू तो मेरा राजा बेटा निकला रे।